अरे भैया देर हो गई है, ऑटो वाला मिल गया। भैया चल रहे हो गए चांदनी चौक तक? ना जी मैं ना जा रहा। साले बदमाश हूँ, ऑटो पलट। अरे ना पलटने का, सुन तो ले भैया, सुन ले। भाग गया, मैं खुद चला लूँ क्या? अरे रहने दो यार, कभी पलट जा, दूसरा टांग भी तीन ही है इसमें। पैदल ही भगो भैया, आज तो एसएससी का पेपर छूटेगा मेरा। तेरी मेरी मैया, मैं टाइम से क्यों ना उठाता। साला एटीएम में से पैसे और ना निकल रहा है। सब गलती इन एसएससी वालों की। पेपर रखेंगे पाकिस्तान में। अब क्या पेपर देना जाऊं, रहने दूं। घर जाकर कह दूंगा पेपर होया टॉप क्लास, लौंडा बन गया तुम्हारा फूड इंस्पेक्टर। Subscribe my YouTube channel.